नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। स्वागत है आपका कुक विथ लक्ष्मी चैनल में। आज हम बनाने जा रहे हैं मसाला चाय। तो चाय के लिए सबसे पहले मसाला तैयार करेंगे। उसमें जो आवश्यक सामग्री लगती है वो देख लेते हैं। तो उस मसाले से फिर चाय रेडी करेंगे। तो मसाले में हमें चाहिए सौंफ, जायफल, एक बड़ी इलायची, लौंग, काली मिर्च, हरी इलायची और दालचीनी। तो इन सब चीज़ों को हमने ले लिया है और इधर दूसरे बर्तन में तुलसी की पत्ती और गुलाब की पंखुड़ियाँ। ये टोटल ऑप्शनल है, आप चाहें तो ना लें। सबसे पहले हम पैन गरम करेंगे। पैन जब गरम हो जाएगा तो उसमें 2 टेबल स्पून हरी इलायची से फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, स्वाद दोगुना हो जाता है चाय का। लौंग लौंग हमारी खांसी जुकाम में बहुत फ़ायदेमंद है, गले की खराश में। काली मिर्च 1 टेबल स्पून। इसी रेशियो से आप चाय मसाला बनाएं, चाय मसाला बहुत अच्छा बन के तैयार होगा। सौंफ 1 टेबल स्पून। दालचीनी का टुकड़ा लगभग 2 इंच। एक बड़ी इलायची। इन सब को लेकर के जायफल 1/4 जायफल। तो इन सब चीज़ों को लेकर के जो खड़े मसाले हैं हमारे, इनको बिल्कुल धीमी आंच में धीरे धीरे रोस्ट करेंगे। रोस्ट करने में जो मसाले की नमी है वो चली जाती है और मसाले के अंदर जो ऑयल होता है वो रिलीज होता है। अब इसको बहुत ही सावधानी से अच्छे से गरम कर लेंगे। रोस्ट होने के बाद इनको दूसरे बर्तन में हम डाल लेंगे और ठंडा होने देंगे। उधर उसी पैन में हमने तुलसी की 8-10 पत्तियाँ और 2-4 पंखुड़ी गुलाब की ली है। इनको रोस्ट करेंगे एकदम धीमी आंच में, ताकि ये जले नहीं। ये देखिए ये रोस्ट हो गई हैं। अब इन सब मसालों को, उधर मसाले ठंडे हो गए हैं, इनको सिल में डाल करके पीस लेंगे। इसमें 1 टेबल स्पून हमने जिंजर पाउडर डाला है, जिसे हम सौंठ भी कहते हैं। आप चाहे तो खड़ी सौंठ भी ले सकते हैं। मसाला पीस के रेडी है। इसको हम एक डिब्बे में अच्छे से रख देंगे, एयर टाइट डिब्बे में रख देंगे। अब चलते हैं चाय बनाने। तो एक फ्राई पैन में हमने 1 कप पानी लिया है। पानी गर्म होने देंगे। जब पानी में उबाल आ जाएगी तो इसमें लगभग 2 टेबल स्पून चाय पत्ती, 2 टेबल स्पून चीनी ऐड कर देंगे और इसको खौलने देंगे। अब इसमें हमने 2 कप दूध डाला है। दूध को डाल करके इसमें उबाल आने देंगे। दोस्तों, आप अगर नए हमारे चैनल में, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर करिएगा। और एक बार आप इस तरह की मसाला रेसिपी आप ज़रूर बनाएं। ये देखिए जब खौलते हुए लगभग 5 मिनट हो गए हैं, तो इसमें तब हम 1/4 टेबल स्पून जो मसाला हमने रेडी किया था वो मसाला डाल देंगे और इसको 5 मिनट तक और खोलने देंगे। और ये देखिए चाय हमारी एकदम रेडी है। और आप इस तरह की चाय बना करके बिस्किट नमकीन के साथ या और स्नैक्स के साथ एंजॉय कर सकते हैं। चाय बहुत टेस्टी बनेगी। ये हमारे कफ को और गले की खराश को बहुत फ़ायदेमंद होगी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।